टाइम हो गया अब 5:30 और सनसेट हो रहा है अब धीरे धीरे। तो भाई टाइम अभी 6 बजने वाले हैं, सनसेट हो चुका है। ये अपना भाई रात का कैंप। यहाँ पे हम ठहरने वाले हैं। जा मनीष। अपना कैंप है। ये अंदर एक जुगाड़ है, बस ये एक ही, और ये 2 बेड, और ये भाई इसका वॉशरूम। डेजर्ट सफारी करने के बाद जूतों की कुछ ऐसी हालत हो चुकी है अब
देखो चीज कसुती जगत बड़ पाली में चली जगत बड़ पाली में चली